हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल एम्पलीफायर रिपेयरिंग। ये देख सकते हैं 250 वाट का एम्पलीफायर है रिपेयर होने के लिए। ये बूस्टर एम्पलीफायर है फ्रेंड्स। ये हमारा एक मास्टर और एक बेस एक ट्रबल वॉल्यूम है। इसमें हमारा साउंड बिल्कुल फटी फटी सी आवाज़ है और प्रेशर भी इसका गायब है। एक बार हम चेक करते हैं। पावर को करते हैं हम ऑन। पावर को हमने कर दिया ऑन, देख सकते हैं पावर आ गया फ्रेंड्स। इसका जो कैपेसिटर है उसको भी चेक एक बार कर रहे हैं। बंद करते हैं, देखिए फिल्टर कैपेसिटर भी बहुत बढ़िया है, चार्ज हमारा पकड़ रहा है। अब फिर से ऑन करते हैं, ऑन कर दिए। अब साउंड को खोलते हैं, सॉन्ग हमारा प्ले है। देख सकते हैं अब एम्पलीफायर को खोलेंगे। ये देख सकते हैं फटी फटी सी प्रॉब्लम है फ्रेंड्स। और मोबाइल के जैक, ऑडियो हमारा गायब हो गया। ये देख सकते हैं, इसको खोलेंगे। पावर को करते हैं हम बंद। एम्पलीफायर हमारा खुल चुका है। पहले एक बार वॉल्यूम को चेक कर लेंगे। वॉल्यूम पे किसी ने रेजिस्टेंस डाल दिया है फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं। 100K का रेजिस्टेंस है। वॉल्यूम का जो कैप है उसको हटा के एक बार देखेंगे। ये 100K का वॉल्यूम लगा दिए हैं किसी ने, ये बिल्कुल गलत है। इसको 10K लगेगा फ्रेंड्स, 8 MK या 20 MK। इसमें से कोई सा भी आप ले सकते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये हमारा स्ट्रेंजर का वाला नहीं होगा। ये हमारा 100K का है। दूसरा वॉल्यूम, ये वॉल्यूम है। ये देखिए, देख सकते हैं V10 के हैं फ्रेंड्स। इसको फटाफट से खोलते हैं। खुल गया, ये इसको लीवर की मदद से खोल लेंगे। प्लग को हमने बाहर निकाल देंगे, प्लग की मदद से खोलेंगे। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स कैसा काम हुआ है। इसको चेंज करेंगे। 100K का वॉल्यूम है और रेजिस्टेंस भी लगा दिए हैं इसके साथ, जो कि नहीं लगाना चाहिए था। PDF डाउनलोड
वॉल्यूम को जोड़ेंगे फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं। इसको खोल लेंगे। ये हमारा ऑडियो सिग्नल वायर, ये हमारा ऑडियो इन है, देख सकते हैं। और ये हमारा ऑडियो आउट। ये हमारा ग्राउंड है, 2 वायर, ये देख सकते हैं 100 के। एक साथ इसको जोड़ेंगे यहाँ पे। ये हो गया है, अब चेक करते हैं। पावर सप्लाई के केबल है, इसको साइड में करते हैं। पावर में लगाते हैं, वॉल्यूम को 0 पे कर ले रहे हैं, पावर को करते हैं ऑन। इसका वॉइसिंग वोल्ट भी सेट करना पड़ेगा। वॉइसिंग वोल्ट भी एक बार सेट करेंगे। मल्टीमीटर को हमने 20 वोल्ट की रेंज में हमने सेट किए हैं। यहाँ पर हम बेस वोल्ट चेक करेंगे ट्रांजिस्टर के बेस पे। ये देख सकते हैं 0.5 पे होना चाहिए फ्रेंड्स। दोनों ट्रांजिस्टर के बेस पे चेक करेंगे, 2 साइड का। ये देख सकते हैं थोड़ा कम है, उसको बढ़ाएंगे। मल्टीमीटर की तरफ नज़र। ये रहा हमारा जो बेस वॉइसिंग का प्रीसेट है, इसको घुमाएंगे। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए बिल्कुल क्लियरिटी आ गया है। कम साउंड में हमारा प्रॉब्लम कर रहा था। चैनल पर नए हो तो वीडियो को एक लाइक दे दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।